बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम भाई लोग। और क्या हाल खबर है। ये टोयोटा एवलॉन 2001 मॉडल है। गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा है। तो ये गाड़ी को देखा हूँ ना, तो नीचे पूरा पानी भरा हुआ है, देख रहे हैं, कचरा है साइड। तो पानी जाने की वजह से नहीं जा रहा है। इसका वायरिंग का भी हालत बहुत ख़राब है। तो इस वीडियो में आपको दिखाएंगे इसका वायरिंग कैसे रिपेयर करते हैं, इसका पिन कैसे चेंज किया जाता है। ठीक है, स्टार्ट ये गाड़ी नहीं हो रहा है, तो आपको इसको वायरिंग दिखाता हूँ। देखते इसका वायरिंग कितनी बुरी हालत हो रखी है। इसको वायरिंग को जैसे ही हल्का सा छुएंगे ना, तो वायरिंग टूट जा रही है। देख रहे हैं ना कितनी बुरी हालत हो रखी है वायरिंग की। पानी में जाने की वजह से ना ऐसा हो गया है। तो इसको वायरिंग को पहले साफ़ करेंगे। इसको साफ़ करने के बाद है ना, इसका एक वायरिंग है ना, इसको खींच खींच के देखेंगे। जो वायरिंग अगर टूट जाएगा वो वायरिंग इसको चेंज करेंगे। इस वीडियो में आपको दिखाएंगे ना, जो वायरिंग अगर टूट जाती है तो पिन कैसे चेंज किया जाता है। क्योंकि इसके अंदर वो डायरेक्ट इसका वायर कनेक्शन नहीं कर सकते, क्योंकि बीच में इसका कैन का वो फिसर आ रहा है ना, उसके अंदर जा रहा है, तो वहाँ से वो 2-3 लाइन बाईपास कर रहा है। देख रहे हैं ना, इसका पिन एक देख रहे टूटा हुआ है इसका पिन। ऐसा ही बहुत पिन टूटा हुआ है, तो बहुत वायर है ना टूटा हुआ है। तो इसको एक एक करके रिपेयर करना है। नहीं तो फिर इसका अगर वायर निकल गया तो फिर बाद में पता नहीं चलेगा कौन वायर किधर का है। तो फिर इसका वायरिंग डायग्राम पूरा खोजना पड़ेगा, फिर एक एक करके रिपेयर करना पड़ेगा। वो बहुत लंबा प्रोसेस हो जाएगा फिर। पूरा कचरा हो रखा है ये इसका वायरिंग टूटा हुआ है इसका। पहले इसको है ना एक कवर रखा हुआ है, एक कवर को हल्का सा ऊपर साइड करेंगे, उसके बाद इसको पिन को पुश करके बाहर निकाल लेना है। ठीक है ना, नहीं तो ये पिन निकलेगा ही नहीं। अपने पास ये दूसरा फिसर पड़ा हुआ है, इसका पिन निकाल के उसमें लगा के फिर इसको रेडी करेंगे। वो कैसे निकालना है मैं अभी आपको बताऊंगा इस वीडियो में। आपके पास ऐसा वीडियो गाड़ी आए तो आप भी किस तरह से रिपेयर कर सकते हैं। इसका ये ऊपर क्या फिसर दिख रहा है ना, कैप, ये इसको हल्का सा ऊपर करेंगे। ये लॉक है, ये पिन को है ना लॉक करके रखता है, वायर को है ना लॉक कर देता है उधर से। तभी क्या वो लॉक उधर से हटा ना, तो अभी इधर से हल्का सा एक और लॉक है अंदर में। ये लॉक को हल्का सा पुश करेंगे, फिर वायर को बाहर खींच लेंगे। एकदम पतला पिन से है ना ये सब काम करना पड़ेगा, एकदम बारीकी से करना पड़ता है। एकदम हल्का सा इसको हल्का सा बाहर साइड करना है उसको, और वायर को खींचेंगे वो बाहर आ जाएगा। देख रहे पिन सेफ्टली बाहर आ गया है। और पिन को क्या करेंगे, जो एक एक पिन करके निकालेंगे ना, पूरा एक साथ नहीं निकालना है, एक पिन एक एक करके निकालना है, फिर एक एक जोड़ना है। अगर पूरा निकालोगे ना, फिर आप भूल जाओगे कि कौन वायर किधर से निकला है नहीं निकला है। अब इसको जैसे ये पिन निकाला ना, फिर उसको अंदर लगा के ये लॉक जब हो जाएगा तो फिर पीछे वाला है ना उसको लॉक कर देना है। ठीक है, ये अंदर लग गया ना, अब इधर से इसको प्रेस कर देना है। ये प्रेस हो गया मतलब ये अपना वायर लॉक हो गया। अब ये क्या है, पिन बाहर निकलेगा नहीं। अब इसका वायरिंग का साइज़ देख लेना है, कितना तक आना है उतना आपको काट के फिर इसको छील के जोड़ देना है। इसको जोड़ना कैसे है वो भी आपको बताता हूँ। क्योंकि इसमें टेप मारेंगे ना, तो टेप वो क्या होता है, फिर वो बाहर निकल जाने का डर रहता है। या तो आप सोल्डिंग करके टेप मार दो, वो भी आपका काम परफेक्ट हो जाएगा। नहीं तो मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ इसका हीटर, एक प्लास्टिक आता है इसका कवर का। वो कवर आप लगाएंगे ना, जैसे इसको हीट करेंगे ना, वो वायरिंग में चिपक जाएगा। वो देख सकते हैं अपने पास है। इसको जितना ज़रूरत है उतना आप काट के वायर के अंदर लगा के फिर वायर जोड़ के फिर इसको है ना लाइटर से
इसको हल्का सा हीट देंगे, वो एकदम परफेक्ट वायरिंग पंच हो जाएगा वो। क्योंकि सोल्डिंग इसको हम करेंगे नहीं, तो यहाँ पे सोल्डिंग गाड़ी तो बाहर साइड में है ना, तो यहाँ सोल्डिंग कर नहीं सकते। अगर सोल्डिंग कर देंगे तो और मजबूत काम हो जाएगा, परफेक्ट काम हो जाता है, एक नंबर। इसको वायर को बढ़िया से एकदम टाइट करके टाइट कर देता हूँ। अब इसको है ना, कैप को बराबर पॉइंट पे लगाना ताकि वायर बाहर दिखे ना। अब इसको हीट कर देंगे, देख रहे हैं, हीट करेंगे ना तो ये थोड़ा थोड़ा पिघल के है ना एकदम बराबर वो चिपक जाता है। देख रहे, एकदम एक नंबर वायरिंग हो गया अपना। ये एक एक वायरिंग रिपेयर करना है, क्योंकि अगर बाद में आप सफाई करोगे ना तो जितना भी वायर है ना वो टूटता हुआ निकलता चला जाएगा फिर। ये अपना वायर कंप्लीट हो गया एकदम परफेक्टली, देख रहे हैं, देख सकते हैं। ये राइट साइड का है, ये राइट साइड का मैं आपको दिखा रहा हूँ। फिर लेफ़्ट साइड का भी रिपेयर करना है, देख रहे हैं। ऐसे करके है ना सब आपको रिपेयर करना है। इधर मैं इस जो वायर टूटा हुआ था ना, मैं इधर का रिपेयर कर चुका हूँ। देख रहे हैं ना, इसको परफेक्टली रिपेयर कर दिया हूँ। सेम सेम इसका ओरिजिनल जैसा होता है। जैसे ओरिजिनल वायरिंग में भी देखेंगे ना, सेम ऐसा ही कवर, जहाँ से वायरिंग जॉइंट होता है तो ऐसा ही कवर लगा हुआ रहता है, ठीक है। देख रहे, ये भी इसका कचरा वार्ड हो रखा है, देख रहे। ऐसा रहेगा ना तो क्या होता है, वायरिंग बराबर पास करेगा ही नहीं। वो क्या है, कैन कैन का लाइन इसमें आ जा रहा है ना, तो फिर स्टार्ट नहीं होएगा, देख रहे। इसको सफाई करना है, स्प्रे जो आपके पास स्प्रे होएगा ना, जिससे बोर्ड वोर्ड साफ़ करते हैं। ये दिखाता हूँ आपको स्प्रे, इसका क्लीनर है, कॉन्टैक्ट क्लीनर करके नाम है, देख रहे। इससे क्या होता है, बराबर साफ़ होता है। इसमें क्या होता है ना, स्प्रे मारने के बाद वो तुरंत सूख जाती है। दूसरा केमिकल आप वो दूसरा केमिकल यूज़ करेंगे ना, D40 करके आता है, बहुत सारा केमिकल है वो क्या है, जल्दी सूखता नहीं है। फिर आपको मार के है ना, फिर हवा मारना पड़ेगा। तो इसको मैं ये भी मार के फिर बाद में सब में हवा मारेंगे, देख रहे। इसको हल्का सा क्लीन करने से देखिए एकदम मस्त क्लीन हो गया, एकदम न्यू के जैसा। ये बहुत हार्ड स्प्रे है, इससे बोर्ड वोर्ड सफाई करते हैं ना, कंप्यूटर का बोर्ड हो गया, कोई भी सर्किट हो गया, वो सफाई किया जाता है इससे ज़्यादा करके। वायरिंग पर स्पेशल वायरिंग के लिए है, वैसे वायरिंग के लिए ना स्पेशल एकदम क्लीन बराबर होता है। ये बराबर एकदम क्लीन हो रहा है। इसका कैन ये पुराना वाला देख रहे कितना बुरी हालत हो रखा है, तो ये वाला लगाएंगे नहीं। ये दूसरा कस्टमर दूसरा लाया है, वो वाला लगाएंगे, क्योंकि इसका अंदर में पूरा लाइन बाईपास होता है ना। अगर एक वायर इधर से गया तो उधर से 2-3 वायर होके निकलता है। अगर एक एक फिसर लगा हुआ रहता तो इसको फिर डायरेक्ट वायर कर देते। ये इधर लेफ्ट राइट साइड का ख़त्म हो गया, राइट साइड का बराबर हो गया। अब इसका लेफ़्ट साइड का बाकी है, लेफ़्ट साइड का भी आपको दिखाता हूँ। इसकी तो पहले से ही वायर टूटी पड़ी है, देख रहे। देखिए क्या हालत ख़राब हो रखी है, देखिए कितनी बुरी हालत हो रखी है। अभी सामने से ही ऐसा दिख रहा है, और नीचे जो कैन का लाइन है वो तो अभी बाकी है। कि एक एक करके निकालेंगे और एक एक करके रिपेयर करेंगे। एक साथ सब निकालेंगे तो फिर कौन वायर टूटेगा, किधर से टूटेगा, पता ही नहीं चलेगा फिर। ये अपना राइट साइड का कंप्लीट हो चुका है, और लेफ़्ट साइड का बाकी है। लेफ़्ट साइड का भी इसको कंप्लीट करना है। देख सकते हैं इसका वायर निकाला हूँ, देख रहे। ये इधर का वायर 3 वायर रिपेयर किया हूँ, देख रहे हैं। इसका कलर भी देख रहे चेंज हो गया है, पिन क्योंकि सेम सेम वायर था नहीं, इसके लिए कलर चेंज हो गया। और इधर भी रिपेयर हो गया। इसका फ्रंट साइड का सब वायर रिपेयर कर दिया हूँ, अब बैक साइड का बचा हुआ है, देख रहे हैं ना कैन का लाइन कितनी बुरी हालत हो रखी है।
देख रहे हो आप। इसको है ना परफेक्टली, अगर पानी में गया हुआ कोई भी गाड़ी दिखे ना, यहाँ आपके पास आए, तो उसको एकदम जितना भी फिसर है ना सब आपको निकाल के चेक करना पड़ेगा। अगर कोई भी वायर है अगर छूट गया या इसका पीछे से अगर आप पूरा छोड़ दोगे ना तो भी लाइन नहीं जाएगी। तो इससे क्या होता है, गाड़ी स्टार्ट ही नहीं होएगा ना। अगर गाड़ी स्टार्ट हो भी गई तो आरपीएम जैसे काम नहीं करेगा, या बहुत सारा ये हो गया वो काम नहीं करेगा, फिर आपको एक एक फिसर उतार के चेक करना पड़ेगा। देख रहे हैं, इसका पूरा निकाल के चेक करूँगा, जिसमें ये ख़राब रहेगा ना तो उसको रिपेयर करके फिर फिक्स करेंगे। क्योंकि पानी में गया हुआ गाड़ी में बहुत टेंशन रहता है। देख रहे ये साइड का कैन का लाइनिंग क्या हालत ख़राब हो रखी है। ये अंदर साइड से ज़्यादा ख़राब था, बाहर साइड से थोड़ा कम है। फिर भी इसको चेंज करेंगे क्योंकि ये नहीं लगाएंगे। और ये सबको पहले सफाई करेंगे। सफाई करने के बाद इसका वायर देखेंगे, जितना वायर ख़राब होगा फिर उतना वायर चेंज करेंगे। देख रहे कितना ख़राब हालत हो रखा है। ये अपना ये साइड का भी वायरिंग कंप्लीट हो गया है। देख सकते हैं हम बराबर क्लीन किया है इसको, पूरा क्लीन एक एक वायर क्लीन किया हूँ। और जितना वायर टूटा हुआ था ना सब वो सबको रिपेयर किया हूँ। देख रहे ना, ये अपना वायरिंग इधर का भी कंप्लीट हो गया, उधर का भी वायरिंग कंप्लीट हो गया। हम देखते हैं स्टार्ट करके स्टार्ट हो रहा है कि नहीं। बैटरी पकड़ना पड़े, स्टार्ट करता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह स्टार्ट हो गया है। स्टार्ट भी हो गया, इसका आरपीएम भी देख रहे काम कर रहा है, वो फ्यूल का गेज भी काम कर रहा है। देख रहे हैं, तो इसको क्या है ना अपना कंप्यूटर में चेक किया नहीं हो गाड़ी, ये डायरेक्ट के सही आया था, वो बाहर से वो चेक करके इसको काम किया हूँ मैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक अपना ख्याल रखें, अल्लाह हाफिज़।